सैलाबी सिलसिला अभी रुका नहीं, सिंध में भी सैलाब मजीद आ सकता है, पंजाब में भी मजीद सैलाब आ सकता है। अभी तक पाकिस्तान को सैलाब की वजह से कितना नुकसान हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा से यह सैलाबी सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद पाकिस्तान का कोई भी सूबा सैलाब से ना बच सका। हमारी इतलात के मुताबिक जून से लेकर अभी तक पाकिस्तान में तकरीबन 1000 लोग सैलाब की वजह से मारे जा चुके हैं। 8000 घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं। 7000 जानवर सैलाबी पानी की वजह से मारे जा चुके हैं। खैर नाज़रीन, अगर बात की जाए पंजाब की, तो पंजाब में अभी तक सैलाब की वजह से 234 लोग मारे जा चुके हैं। केपीके में सबसे ज्यादा लोग मारे गए हैं सैलाब की वजह से, जिनकी तादाद 504 है। तीसरा नंबर सिंध का है, जिसमें 60 लोग सैलाब की वजह से मारे गए। नाज़रीन, गिलगित में भी 50 लोग सैलाब की वजह से मारे गए और इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का कैपिटल है, यहां पर भी 9 लोग सैलाब की वजह से मारे गए। खैर नाज़रीन, इंडिया की जानिब से मजीद पानी दरियाए सतलुज में छोड़ दिया गया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की डिजास्टर मैनेजमेंट का यह कहना है कि दरियाए सतलुज के इर्द गिर्द इलाकों में मजीद सैलाब आ सकता है, जो कि ऑलरेडी सैलाब की जद में है। अगर बात की जाए दरियाए चेनाब की, तो माहिरीन का यह कहना है कि दरियाए चेनाब में भी पानी का लेवल बहुत ज्यादा है। दरियाए चेनाब में भी मजीद सैलाब आ सकता है। पाकिस्तान की डिजास्टर मैनेजमेंट ने यह भी बताया है कि 9 और 10 तारीख को सिंध में बहुत ज्यादा बारिशें हो सकती हैं। कराची में भी सैलाब आ सकता है। पाकिस्तान की डिजास्टर मैनेजमेंट ने मजीद यह बताया कि पाकिस्तान में मूनसून का 10वां स्पेल शुरू होने वाला है। पाकिस्तानियों, अल्लाह से दुआ करो। हमने बड़े बुरे दिन देखे हैं, बड़ी बड़ी आफात देखी हैं, और इस साल हम बहुत बड़ी आफात देख रहे हैं। खुदारा अल्लाह से माफी मांगिए, दुआ कीजिए कि पाकिस्तान के ऊपर से ये आजमाइश हट जाए। शुक्रिया।